होने के कारण। हाँ तो वही तो पूछ रहे हैं, गला रेता, पेट में चाकू मारा, क्या किया? से भीग गया था और आप लग जाता नहीं, जो भीग गया वो तो छींक आई होगी, सर्दी लग गई होगी, इतना छींक रहा तो प्राणी निकल गया उसके। उस कहानी भी बनाई तो ऐसी कहानी बनाई, ऐसी कहानी सिनेमा में नहीं मिलती देखने को। 18 पैरा बोलते हैं हाइट ऑफ एब्सर्डिटी, नॉनसेंस। ऑफिस बताइए, ऑफेंस 302 34 30 कितने लोग हैं इसमें? 4 लोग। किसी को बेल मिला है? इसकी अपील नंबर 4 को मिली है लॉर्ड सुशीला बाई, ये डिसीज की वाइट हाउस को। सुशीला बाई छूट गई क्या? पकड़ के हाथ चाकू मारा, क्या किया? उसके पति को मारा है? नहीं मारा नहीं है लॉर्ड से, चलाया है। इनका ये कहना है कि चूंकि हमारे घर में उनकी डेथ हुई है, इस कारण से जो है। तो कॉज ऑफ डेथ क्या है? कॉज ऑफ डेथ तो ये बताया है, गला अवरुद्ध होने के कारण। हाँ तो वही तो पूछ रहे हैं, गला रेता, पेट में चाकू मारा, क्या किया? जिसने भी किया हो, आप तो वहाँ पूजा कर रहे थे। नहीं, चाकू नहीं मारा। हाँ, किस आधार में कन्विक्शन है आपका? नोटिस इस आधार पे दिया है कि चूंकि उसकी मृत्यु जो है उन्होंने का श्वास नली रुकने के कारण और बर्न इंजरी बताई इस, और चूंकि मेरे घर में उसकी जो है डेथ हुई है, उसको इस कारण से ये माना कि तुम्हारे घर में डेथ हुई है, तो आप ही बताएंगे कैसे डेथ हुई। सही बात है, बड़ा वाजिब सवाल है। इस कारण से उन्होंने कहा, तो वो उसका जो इन्होंने कहा कि उसको बीमार था या उसका हार्ट अटैक से, तो आपका उससे संबंध क्या है? और सिर्फ मेरा डिसीज जो है हमारा फूफा है। फूफा तो हमारे फादर को, दोनों भाइयों को, पूरे परिवार को इन्वॉल्व है। हमारे फादर को, भाई को, सबको इन्वॉल्व। तो फूफा आपके घर पे कैसे पहुंचे? मेहमान थे आपके? हाँ ये बताया लोग फिर बताया नहीं आपने, क्या कहा 313 में? 313 में तो इसमें एविडेंस में भी आया है कि इनके 15 दिन पहले अपनी वाइफ को यहाँ छोड़ गया था। इसका बच्ची बीमार थी तो बच्ची का इलाज करा के और हमारे घर पे छोड़ गया था। फूफा अच्छा, घर पे आए थे और आपकी वाइफ को छोड़ गए थे? हाँ। कि तो सवाल लोग हमारी बीवी को हम जा रहे हैं। नहीं, हमारे संबंध अच्छे से, ऐसा कहीं मोटिव कोई नहीं आया लॉर्डशिप। अच्छा, ये पैरा 18 में आया। तो कहाँ इलाज कराया? कुछ एविडेंस नीड करी उसकी? बच्ची का इलाज कहीं कराया तुमने उसका? हाँ, जिसकी छोड़ गया था। ये आया है। किसकी गवाही में आया है? इसमें ये आया कि डॉक्टर के यहाँ इलाज कराने गया। अरे भाई तो दिखाओ तो, किसके में आया है? 313 में आया है क्या कि हमने फलाने डॉक्टर क्या उस बच्ची का इलाज करवाया? ये और वो इलाज करवा रहे थे, उसके बाद हमने बुलाया उनको, और जिस दिन बुलाया उस दिन रात में फौत हो गए, मर के, जल के। उस डॉक्टर का पर्चा कोई पेश नहीं किया नौसे। कोई नाम वाम बताया डॉक्टर का? डॉक्टर का नाम भी नहीं बताया। तो किसको, कोई किसी को उसको जोड़ा छाप डॉक्टर था कि कोई हकीम था, कोई वैद्य था? ये तो सड़क पे बैठा हुआ जादू काला मैजिक करने वाला आदमी था, कौन था? केवल इतना आया एविडेंस में कि डॉक्टर के पास दिखाने गए थे, दिखाने के बाद चलो और कुछ कहना है? उसकी पत्नी को लेकर फिर गया, उसका भी लेके आया। रात में पूरा बारिश ज्यादा हुई जिसके कारण से भीग गया था और रात में जो भीग गया वो तो छींक आई होगी, सर्दी लग गई होगी, इतना छींक रहा तो प्राणी निकल गया उसके। उसको आग से तपा दिया तो उसको जल गया उससे। अच्छा, ओ हो। लेकिन वो डेथ नहीं है। सुना सुपरफिशियल इंजरी। क्या हुआ कि एक तो सयाना था, वो ज्यादा उम्र का था, तो लुढ़कता पड़कता दिखता भागता आया घर में इनके, तो इन्होंने आग के सामने झोंक दिया उसको, सूख जाओ तुम पहले। अब वो सूखने के प्रोसेस में इतनी छींक आई उसको कि उसकी सांसें बंद हो गई और जल भी गया वो। जब सांस बंद हुई तो गिर पड़ा आग के ऊपर। 18 में देख लो, उससे पहले 18 में आया। यानी कहानी भी बनाई तो ऐसी कहानी बनाई, ऐसी कहानी सिनेमा में नहीं मिलती देखने को। 18 में देखना उसे। अरे इसको बोलते हैं हाइट ऑफ एब्सर्डिटी, नॉनसेंस। और इसमें कोई मोटिव नहीं है। बिल्कुल नहीं है ब्रो, ये तो हवन करते हाथ जले तुम्हारे। तो भीगे आदमी को आके सामने बैठाए, सूख जाए, वो सांसी बंद हो गई, तुम्हारी गलती क्या है उसमें? ये पैरा 18 में हो गया, जाओ।